अबे माता। हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं रचना पाठक और आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं नो हैंड्स ईटिंग चैलेंज। तो जैसा कि आप लोग जानते हो कि ये एक नंबर की भुक्कड़ है, सो इससे जीतना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। फिर भी हम आज कोशिश करके देखते हैं, क्या कहीं जीत जाए। हारोगी? नो वे, नो नेवर। बिना हाथों के ना हमारी लाइफ बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाती है। सो आज की इस वीडियो में बिना हाथों के हमें खाना और पीना दोनों है। सो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइस, फर्स्ट चैलेंज ये है कि हमें इस स्क्रॉल को उठाकर फ्रूटी में पॉप करके फिर पीना है। पता नहीं यार हो पाएगा या नहीं। तुमसे ना हो पाएगा, हमसे तो ना हो पाएगा, ना हो पाएगा। 1 2 3 स्टार्ट। कोशिश करने वालों की हार नहीं होती और यहाँ लगता है हार ही हार है। इतना इजी नहीं था गाइस, हम दोनों के लिए ये चैलेंज। सो इस राउंड में हम दोनों हार चुके हैं। इतना इजी नहीं है, नहीं हो पाया। सो गाइस, अब हमारे पास है ये आइसक्रीम। 1 2 3 स्टार्ट। अगला आइटम पेश किया जाए। 2 3 स्टार्ट। बहुत गर्म है यार, बहुत गर्म है, धुआं निकल रहा है, धुआं। कुछ देर बाद खाते हैं, ठंडा होने के बाद।
वेट कर। बहुत तीखा है ना? ओके, सो अब हमारे पास है सम लिक्विड। वाटर। 1 2 3 स्टार्ट। डन। अबे डन क्या पी रही है? खत्म, फिनिश। मैंने पी लिया। अबे बंद कर, हार गई तू। मैंने पी लिया। यस। सो अब हमारे पास है ये जेम्स कलरफुल फूड्स। कितना अच्छा अच्छा चीज़ आज खाने को मिल रहा है, लेकिन बहुत अफसोस की बात है कि हम हाथ से नहीं खा सकते हैं। सो सैड। सो चलिए जल्दी से खाते हैं इसे और देखते हैं कौन विनर होता है। क्या देखा जाए। 1 2 3 स्टार्ट। सो नेक्स्ट आइटम मूंग दाल। 1 2 3 स्टार्ट।
एकदम छोटी सी प्यारी सी नन्ही सी मेरी बहन है, इसको जीतने भी दूंगी तो क्या दूंगी? एक्सक्यूज मी, खा नहीं पाई है, पता आपको, खा ही नहीं पाई है। हो यार, हाँ तुमको जिताई हूँ मैं। सच में कोई नहीं खा सकता है, जो इतना गोलगप्पा खा सकता है वो ये नहीं खा सकता। खा नहीं पाई तुम, एक्सेप्ट योर हार, ओके? सो नेक्स्ट आइटम पेश किया जाए। पेस्ट नहीं, खुद से लाना पड़ता है। 1 2 3 स्टार्ट। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम हारी हारी सी लग रही हो? नहीं यार देखो, इतना ही सा बचा है बस। इतना सा ही बचा। देखो आप देख के बताओ कितना सा बचा है। कोशिश तो यू नो गाइस, हम ना एक चैलेंज पे होते हैं और हम दोनों बस खेल रहे होते हैं, मस्त तरीके से खेल रहे होते हैं और लास्ट तक एंड टू एंड तक फाइट होती है, लेकिन गेम कोई और जीत जाता है। लेकिन हाँ, हमने भी पूरी कोशिश की होती है जीतने की। ठीक है, मेरी बहन के साथ हो रहा है। मार क्यों रही हो यार? ठीक है, मेरी बहन के साथ अभी मार खाओ। सो अब हमारे पास है ये रसगुल्ला, हम दोनों का फेवरेट रसगुल्ला। सो 1 2 3 स्टार्ट। अबे माता, मैं जीत चुकी हूँ और ये हो चुकी है विनर, जीत चुकी है। और तुम लूजर। अफसोस की बात है। हार गई है मैं। सो यही था मेरा आज का वीडियो और ये हार चुकी है। अगर मैं एक और जीत जाती तो इक्वल हो जाता। कोई इक्वल नहीं गाइस, कोई इक्वल नहीं, ये हार चुकी है। प्लीज एक्सेप्ट योर हार, ओके? प्लीज एक्सेप्ट योर हार। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू।